जंगल के किनारे एक नटखट बंदर रहता था। हर सुबह एक छोटी सी बिल्ली उसके पास आकर चुपचाप बैठ जाती। दोनों साथ फल खाते और हर शाम डूबता सूरज देखते, बिना कुछ कहे। एक दिन खेलते खेलते बिल्ली फिसल गई। बंदर घबरा गया, उसे उठाकर सीधे अस्पताल की ओर दौड़ पड़ा। अस्पताल के बाहर बंदर चुपचाप बैठा रहा, आंखों में डर और उम्मीद। रात हो गई। वो आज भी इंतजार कर रहा है, क्योंकि